हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मैनकाइंड का प्रोडक्ट लीकॉप, जो एंटी एलर्जिक होती है। इसका काम मैन है जैसे एलर्जी हो गई है, जैसे खांसी, जुकाम, छींकें आना या खुजली, इन सब चीज़ों में इसका यूज किया जाता है। ये मैनकाइंड की दवाई है। इसका ब्रांड नेम है लीकॉप, फार्मूला है लीवोसिट्रेजिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप। 30 ml की सिरप है, मैनकाइंड कंपनी की है। ये बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। किसी किसी को ईचिंग या खुजली ज़्यादा होने लगती है, उसमें ये काम आने वाली है। ये मात्र 48 रुपये में आपको मिल जाएगी।